अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है तारिक और आप देख रहे हैं टेक्निकल सॉल्यूशन मेरा यूट्यूब चैनल। जी दोस्तों, अगर आपके पास है टोयोटा हाईएस और उसके रिमोट कंट्रोल ने काम करना छोड़ दिया है तो परेशान होने की कोई बात नहीं, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं टोयोटा हाईएस के रिमोट कंट्रोल के बारे में जो काम नहीं कर रहा और हम इसको ठीक करने की कोशिश करेंगे। वीडियो में आगे जाने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाना मत भूलें। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हमको सीट के नीचे जाना होगा। इसके लॉक ओपन करने के बाद सीट को फोल्ड कर दें। ये फ्यूज बॉक्स को ओपन करें। दोस्तों यहाँ पर एक 10 एम्पेयर का फ्यूज रहेगा, थोड़ा गौर से देखिएगा। एक साइड में है, 10 एम्पेयर का ये फ्यूज है। एक स्पेयर हमको फ्यूज चाहिए होगा, उसके लिए दूसरे गाड़ी के दूसरी साइड में हम जाएंगे। जी दोस्तों, ये दूसरी साइड में ये फ्यूज बॉक्स रहेगा, इसमें से आपने स्पेयर फ्यूज निकालने हैं। 10 एम्पेयर का फ्यूज पड़ा हुआ है यहाँ पर, वो हम निकाल लेंगे। फ्यूज निकालने के बाद बॉक्स को दोबारा बंद कर दें। ये फ्यूज आपने जहाँ से निकाला था दूसरा फ्यूज वहाँ पर लगा दें। उसके बाद आपने ये बॉक्स भी बंद कर देना है। जी दोस्तों, अभी हम चेक करेंगे कि हमारा प्रॉब्लम ख़त्म हुआ कि नहीं। ये देख रहे हैं बिल्कुल सही काम कर रहा है हमारा रिमोट और हमारा प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो गया।